गुड आफ्टरनून दोस्तों। आज के व्लॉग में देखिए आपको हमारा गार्डन बताते हैं। यहाँ पे पानी चल रहा है पौधों को पानी देने के लिए। बहुत ही सुंदर सुंदर फूल हमारे गार्डन में देख सकते हैं। ये फूल तो हमारे चैनल पर कई बार देखे होंगे आपने। ये पूरा एकदम बढ़िया फूलों की क्यारी लगा रखी है। ये अमरूद का घोड़ है। इसके इस दीवार के पीछे भी गार्डन है और ये छोटा सा गार्डन है हमारा। और ये एक संघ है मगर इसके अंदर हरियाली, गार्डन, फूल वगैरह सब कुछ सुंदर देखने को मिलेंगे आपको। आपका दिल खुश हो जाएगा। ये बहुत ही विचित्र फूल है। मैं भी ये फूल यहाँ इस कंपनी में ही देखा हूँ, पहले कहीं नहीं देखा हूँ। जैसे चमड़ी जैसा है ये। कैसा लगा गार्डन और ये फूलों की क्यारी, आप सभी हमें बताइएगा। और पानी की फुल सुविधा है, इसीलिए फूल वगैरह सब अच्छे हैं और बहुत ही अच्छे अच्छे फूलों की स्थिति बनी हुई है। और ये हमारा कंपनी का मंदिर है भोलेनाथ का। ये देखो कितना छोटा सा ब्लॉक है, इसमें भी गार्डन और फूल हैं। ये हमारे महादेव का मंदिर है। इनके वीडियो आपने बहुत देखे होंगे। ये नर्मदेश्वर महादेव का मंदिर है। भोलेनाथ सब मनोकामना पूर्ण करते हैं। हर हर महादेव।